अस्सलामुअलैकुम, वेलकम करते हैं आपका ब्रांड न्यू ब्लॉग में। तो सब लोग कैसे होंगे? ठीक ठाक होंगे, फिट फाट होंगे। तो मैं भी ठीक हूँ। तो आज माशाल्लाह से बहुत ही अच्छा मौसम है, एंजॉय करने वाला है। आप लोग भी एंजॉय करें। बारिश हो रही थी तो मैंने बोला आज ब्लॉग ही बना लेते हैं। तो आप लोगों को मैं दिखाता हूँ, ठीक है। ये हरे भरे खेत और ये बागात जहाँ पे बारिश हुई है, ठीक है। इस टाइम ये मुकम्मल जो है मतलब कि अपना खिले हुए हैं, ठीक है। आप लोगों ने देखना है, एंजॉय करना है और मेरे इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना है, ठीक है। तो चले मैं आपको दिखाता हूँ।